मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये बच्चों के बारे में है। जैसे मैंने बच्चों के बालों के बारे में बताया था आप लोग को, आज मैं बताऊंगी मौसम बदल रहा है, बच्चों की हिफाजत कैसे की जाए, कौन कौन सी ऐसी हर्बल रेमेडीज़ हैं जिसको इस्तेमाल करने से आप डॉक्टर के पास कम से कम जाएंगे। और प्रिवेंटिव तौर पे प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर के हिसाब से आप ये वाली चीज़ें कीजिए और विंटर को वेलकम कीजिए बग़ैर किसी खौफ के। बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं, उनकी इम्यूनिटी बहुत कम होती है। हालांकि पहले नहीं होती थी इम्यूनिटी, तो बच्चों की भी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, मगर कुछ चीज़ें आजकल हम खुद ख़रीद के, खुद बीमारियां ख़रीद के अपने बच्चों को दे रहे होते हैं। हम उनको बिस्किट्स दे रहे होते हैं, हम उनको बाहर के कैंडीज़ दे रहे होते हैं, तो हम अपने बच्चों के लिए खुद बीमारियां ख़रीद रहे होते हैं। तो खुदारा मेरी माँ बाप से गुजारिश है कि आप अपने बच्चों के लिए बीमारियां ना ख़रीदें। जैसे कैंडीज़ हो गई, जैसे बाहर की चीज़ें हो गई, सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गए, सही, ये ना दें। जैसे ही मौसम बदलता है तो केला भी बच्चों को बनाना जो है वो शाम पड़े रात पड़े, बनाना के ऊपर पानी नहीं पिलाना चाहिए। बच्चों के कान ढके हुए होने चाहिए, बच्चों के पाँव ढके होने चाहिए। ये मैं डे 1 से आपको बता रही हूँ, ठीक है। नॉर्मल सलाइन ड्रॉप्स का इस्तेमाल बच्चों के लिए लाजमी करें। अगर नर्सिंग मदर है तो फीड कराने से पहले एक एक ड्रॉप्स डाल दिया करें। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, मुझे पता है कुछ को पता होगी लेकिन कुछ को नहीं पता है, तो प्लीज़ आप ये याद रखें। एक और चीज़, मैंने लहसुन मंगाया था, तो जो है ये चाइना भाई जिन्होंने हमारे साथ माशाल्लाह बड़ा खेला है, आगे भी वो अपना खेल जारी रखेंगे। तो उन्होंने ये वाला जो लहसुन जो है ये है, लेकिन आपने ये वाला जो देसी लहसुन छोटे छोटे होते हैं ना, ये वाले लहसुन इस्तेमाल करने, ठीक है। तो मैं पहले बता दूं, छोटे बच्चे होते हैं, न्यूबॉर्न बेबीज़ के लिए भी आप कर सकते हैं। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि किस तरह करके करना है, तो मैंने ये सारी चीज़ें तैयार रखी थी। ये देखें, अगर उनको सर्दियों से बचाना है तो ये लहसुन पिरोने का हम जब बताते हैं, ये एक लहसुन और ये 2 लहसुन, सही है। बच्चे का गला इतना मासूम सा छोटा सा होता है, और ये 3, ठीक है। ये आप जो है ये समझे हार एक गले में डाल दें बच्चे के, सही है। इस तरह नहीं कि वो इरिटेट हो, थोड़ा हल्का सा वो करके डाल दें, तो ये बहुत अच्छा बच्चों के लिए हो जाएगा। दूसरा आपने क्या करना है, ये छोटे बच्चों की बात कर रही हूँ, जैसे बहुत आपको लग रहा है नाक बंद रह रही है, बच्चा इरिटेट हो रहा है, सो नहीं पा रहा है, मैं न्यूबॉर्न बेबीज़ की बात कर रही हूँ। मैंने लहसुन काटा, इसको इसके साथ हल्का सा, देखो हल्का सा, इसको हल्का हल्का, सही है। इस पे अगर चाहे कलौंजी का तेल डाल लें, नहीं तो कलौंजी के तेल से बच्चे के पाँव पे मालिश करके ये वाला लहसुन बच्चे के पाँव पे लगाएं, ऐसे हल्का सा, बस पाँव पे लगाना है, पाँव पे लगाना है। आप देखें ये छोटी सी रेमेडी है लेकिन बच्चा बहुत पुरसुकून हो जाएगा। एक और है, हींग को पानी में भिगो दें। जो हींग है पानी में जो भीग जाएगा, जो उसका पानी है, उसको सरसों के तेल से बच्चे की मालिश करें। तो इससे क्या होगा कि कॉलिक बच्चों को भी बहुत सुकून मिलेगा। हींग बहुत गर्म होती है, नज़ला ज़ुकाम बलगम उसके अच्छी तरह रिप्स पे भी करें, आगे पीछे गर्दन पे अच्छी तरीके से करें, तो उससे बच्चे को बहुत सुकून मिलेगा। मैं ये सारी चीज़ें न्यूबॉर्न बेबी के लिए बता रही हूँ। एक और चीज़, बहुत पुराना नुस्खा मगर शायद आप लोग भूल गए हो, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं कि अगर बच्चा बीमार हो जाए ना तो पूरा घर बीमार हो जाता है। ये भी मैं बच्चों के लिए बता रही हूँ। दूसरा है मालिश करने का, सरसों का तेल आपने लिया 1 कप, आपने इसमें 2 से 3 जवे लहसुन लिए, सही है, और आपने इसको इसमें जला लिया, सही है। ये थोड़ा सा अगर बोलने लगेगा तो इसमें फिर मैं डाल दूंगी अजवाइन, अभी नहीं, ठीक है। ये देखिए सरसों के तेल में, ये भी बच्चों के मालिश का बहुत अच्छा तेल बन गया सर्दियों के लिए।
इसको लगाने से भी बच्चे बहुत सुकून में आ जाते हैं। एक और बहुत अच्छा तेल बनता है, वो बहुत अच्छा तेल क्या बनता है, जायफल। सही है, ये जायफल ख़राब था इसलिए मैंने दूसरा निकाल लिया। ये जायफल आपने लिया, देखिए ये, इसको मैं अब कूटूंगी यहाँ पर। वैसे तो बच्चों का अगर मतलब छोटे बच्चों का होता तो जायफल को थोड़ा सा दूध में घिस के पहले चटा देते थे, मगर अगर आप अब डॉक्टर्स मना करें, आप नहीं करना चाहते, तो जायफल को कूट लिया। कूटने के बाद आपने क्या करना है, तिल का तेल मैं उठा रही हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ आपको सिर्फ बताने के लिए क्या क्या करना है। ये एक जायफल आपने लिया, उसको मोटा मोटा कूटा। ये उनको जिनकी पसलियाँ भी चलती हैं ना, उनके लिए भी बहुत अच्छा होता है। और ये तिल का तेल हल्का सा गरम करके डाल दें, बस हल्का सा गरम करके डाल दें। ये इन्फ्यूजन हो गई। ये जायफल का इन्फ्यूज़ तेल 3-4 दिन रखें, हल्का सा गरम किया हुआ तेल डाला, 3-4 दिन रखें, जायफल नीचे पड़े रहने दें, इससे बच्चों की मालिश किया करें। यहाँ देखिए लहसुन जो है ये जलना शुरू हो गया, तो मैं इसमें 1 चम्मच के करीब जो है मैं इसमें अजवाइन डालूँगी। अच्छा, अब देखिए मेरा बेटा है माशाल्लाह माशाल्लाह 9+ है, मगर हुसैन के लिए, अब मैं ये हुज़ैफ़ा सामने खड़ा है, ये तेल बन गया ना, सर्दियाँ आ गई हैं, तो मैं जो ये ले जाके, क्योंकि मैं हुसैन के भी पाँव पे और चेस्ट पे पीछे लगा के रात को उसको सुला दूँगी। कितना आसान है, ठीक है, ये बनाइएगा। अच्छा, कुछ कहवे भी बहुत अच्छे होते हैं। अब ये तो चीज़ें मैंने अभी आपको न्यूबॉर्न बेबीज़ की बता दी, मगर मैंने कहा कि मेरा बेटा 9+ है, मगर मैं उसको भी इस्तेमाल करूँगी। ये वाला तेल भी मेरे घर में हमेशा होता है, ये इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, अब इंटरनली मैं चीज़ें बता रही हूँ, ठीक है। ये बन गया है, मैं इसको यहाँ रख देती हूँ, क्योंकि पहले मैं ये हरकत कर चुकी हूँ, मैं अपना वो जला चुकी हूँ। ये भी तैयार हो गया। अच्छा, अब कलौंजी के तेल, कलौंजी का अगर आप तेल ले लेते हैं, ये कुछ इन्फ्यूजन्स मैं आपको बता रही हूँ जो आपके लिए बहुत अच्छा है। दोबारा हम यहाँ रख देते हैं। ये तो मैं घर पे करती थी, वो मैंने आपको बता दिया, मगर आप अगर पका के रखना चाहें तो आप क्या करेंगे, आपने लेना है कलौंजी का तेल। ये दूसरा नुस्खा है, हो सकता है इनमें से कोई भी रेमेडी आपकी बच्चे के लिए दवा बन जाए, इस नीयत से मैं ये इतनी सारी चीज़ें आपको बता रही हूँ, ठीक है। कलौंजी का तेल मैंने लिया, इसमें मैं क्या करूँगी, लौंगे डालूँगी, 4-5 लौंगे, ठीक है। और क्या करूँगी, मैं इसमें जायफल डालूँगी, 1 दाना जायफल जो है वो मैं इसमें डालूँगी। ये ख़राब है, अच्छा मेरी दांत थोड़ी मजबूत है, आप लोग मत कीजिएगा, ठीक है। अच्छा, जायफल लौंग मैंने 4 से 5 ली, जायफल 1 कूटा। अच्छा, ये किस लिए, जिनके बच्चों को अक्सर नमूनिया हो जाता है ना, उनके लिए बहुत अच्छा तेल बन जाएगा। इसको मैं बंद कर देती हूँ क्योंकि हमें जलाना नहीं है, ठीक है, सही है। बस आपका तेल तैयार हो गया। क्या डाला, कलौंजी का तेल लिया है, उसमें डाला है अपना, ये देखें, लौंग डाली है 4-5, 1 जायफल पूरा डाला है। ये जिनकी पसलियाँ चलती हैं या जिनको नमूनिया हो जाता है, अगर वो ये वाला तेल बना के घर में रख लेते हैं और रोज़ाना बच्चों की इससे मालिश करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। अच्छा, जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा नज़ला, ज़ुकाम, बलगम, खांसी रहती है, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम, खांसी, सीने के अमराज होते हैं, तो उनके लिए एक बहुत अच्छा सा कहवा है। उस कहवे में हमें डालना है कलौंजी। 1 कप मैंने पानी लिया, आधा चम्मच में ले रही हूँ कलौंजी, और 1 टुकड़ा दालचीनी, ठीक है। इसको आपने उबालना है, 1 कप आधा कप रह जाए, छान लें। छानने के बाद आप उसमें शहद मिलाएं और बच्चे को 1 से 2 चम्मच रात सोने से पहले पिला दें। 2 साल के बड़े बच्चों को पिलाना है,
ये जो पिलाने वाली चीज़ है 2 साल से बड़े बच्चों को पिलाना है। एक और चीज़ है जिसको आप पीसकर पाउडर बनाकर शहद में मिलाकर चटा सकते हैं बच्चों को, वो मैं आपको बता देती हूँ। वो आपने किस तरह करना है, आपने लेना है काले मिर्च, आपने लेना है फिलफिल, सही है, और आपने लेना है दालचीनी। ये तीनों, दालचीनी, सही है, दालचीनी, काली मिर्च और फिलफिल, इन तीनों चीज़ों को पीसकर पाउडर बना लिया। ये रहा। इस पाउडर को हमने लिया सिर्फ 1 ग्राम, देखिए, ठीक है, बच्चों का मामला है, देखिएगा, डोज नहीं बढ़ाइएगा। और इसमें हमने शहद मिलाया, ये देखिए, ये आप चटा दें, शहादत की उंगली में लेकर चटा दें, बच्चों को चटा दें। अगर चाहें तो उस पर, अगर वो पीना चाहे तो 1 से 2 घूंट गर्म पानी पिलाएं, सही है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिससे बड़ी सी बीमारी और बहुत सारे एंटीबायोटिक से आपके बच्चे बढ़ सकते हैं और मौसम का मुकाबला कर सकते हैं। ठंडे फ्रेश पर बच्चों को ना चलाएं, मोज़े पहना के रखें, रात को कान ढक के रखें, ठीक है। अगर मतलब मिसाल के तौर पर नाक खोलने के लिए मैं आपको बताऊं, नमक के सॉल्ट जो होते हैं ना, सॉल्ट लैंप जो होते हैं, वो भी कमरों में रखा करें। सॉल्ट लैंप बहुत अच्छे होते हैं, अस्थमा नहीं होने देते। और यूक्लिप्टस एसेंशियल ऑयल आता है, पेपरमिंट एसेंशियल ऑयल आता है, जो तकिया होता है ना उस पर थोड़ा सा आप डाल दें तो उससे भी बच्चा जो है ना बहुत पीसफुल नींद लेता है। और दूसरा, लहसुन तकिए में भर दें, उससे भी मतलब कि रुई हो, नीचे लहसुन हो, तो उससे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। और कलौंजी का खालिस जो तेल है वो भी हाथों और पाँव पे, मतलब कि हाथों पे और पाँव पे लगाएं, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर बच्चे को बहुत खांसी हो रही है तो ये वाली जो जगह है यहाँ पर भी कलौंजी का तेल लगाएं, इससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। लेकिन ये तमाम रेमेडीज़ तब काम करती है जब उनके खाने पीना आप लोग सही करते हैं। जैसे मैंने आप लोग को बताया कि हम खुद ख़रीद के अपने बच्चों को बीमारियाँ देते हैं, तो प्लीज़ खुद ख़रीद के बच्चों को बीमारियाँ देना छोड़ें, इस उम्मीद के साथ कि ये वीडियो से आपके बच्चों को बहुत शिफा मिलेगी और आप इनका इस्तेमाल करेंगे तो बच्चों की सेहत जो है सही रहेगी। मैं आज आपसे बिल्कुल नहीं कहूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ना करें, मगर ये जो रेमेडीज़ हैं इनको इस्तेमाल करें और बच्चों को एंटीबायोटिक से बचाएं। फिर मिलेंगे आपसे इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।